अभी स्नो चल रही है, स्नो की वजह से ज़रा बात करना मुश्किल हो रही है, लेकिन अच्छी है स्नो। बहुत ज़्यादा तेज़ और बड़े बड़े स्नो के गाले नहीं हैं, छोटे छोटे ही हैं। पता चल रहा है कि ठंड है। हाँ अल्हम्दुलिल्लाह। यहाँ पे बर्फ़बारी हो, बारिश हो, जो कुछ मर्ज़ी हो, जो लोकल लोगों का जो काम है वो उन्होंने अपना कंटिन्यू रखना है। हाँ, कौन याद कर रहा है? मुझे व्यूअर्स याद कर रहे हैं अल्हम्दुलिल्लाह। मुझे लगता है कोई भी याद नहीं कर रहा, सिर्फ ठंड है। इट्स वेरी कोल्ड, -3-4 में टेम्परेचर है। ये सफ़ेद हो गया है, कभी ये ग्रीन हो जाता है, कभी कैमल कलर का हो जाता है। ओके, फिर अभी हम चलते हैं। इस ढलवान से मुझे नीचे उतरना है और साथ के साथ मुझे देखना है नीचे रोड की तरफ। ये ना हो कि मैं नीचे उतरते हुए लेट जाऊं। ये कपास नहीं है, ये रुई के गाले हैं। चेहरे पे पड़ रहे हैं, अच्छे लग रहे हैं, बस बुरे भी बहुत लग रहे हैं। अच्छा इस सेंस में कि फीलिंग कंफर्टेबल, नॉट कंफर्टेबल, फीलिंग प्लेजेंट, लेकिन अनकंफर्टेबल बहुत होता है बंदा। इवन मैंने आई प्रोटेक्टर भी है, ग्लासेस पहन रखे हैं, और उसके बावजूद मैं सही आँख नहीं ओपन कर पा रहा। मैंने गलत किया, मुझे अम्ब्रेला या पी कैप लेके आना चाहिए था। इवन यहाँ तो मैं पहचान नहीं रहा था कि कौन सी जगह है, लेकिन अब मुझे पता चल गया कौन सी जगह है। बट आप स्नो चेक करें। ओके, मैं आपको फर्दर अपडेट देता रहूँगा। प्लीज़ मेरे चैनल को लाइक एंड सब्सक्राइब, और अगर तुम लोग नए हो तो सब्सक्राइब करो, वो जो लाल वाला बटन है उस पर फूट, क्योंकि पेडेस्ट्रियंस और कार्स स्लिप होने के बहुत चांसेस होते हैं। और आई गेस मैं बोलता नहीं हूँ, बोलना बहुत मुश्किल हो रहा है। स्नो मुंह में जा रही है, आप लोगों के लिए बहुत मुश्किल से गुजर रहा हूँ, सिर्फ और सिर्फ आप लोगों के लिए, अपने प्यारे प्यारे ब्यूटीफुल व्यूवर्स के लिए। अच्छा, मेरे जो वीडियो देखने वाले जो ब्यूटीफुल व्यूवर्स हैं ना, जो समझते हैं हम वी आर ब्यूटीफुल, वो कमेंट लाजमी करेंगे या एग्री। वो कमेंट करेंगे एग्री का। जो कहते समझते हैं हम ब्यूटीफुल नहीं हैं, वो बेशक ना कमेंट करें। ओके, यहाँ पे मैं कदम रखता हूँ संभल के। और मज़े की बात, यहाँ पे कुछ लोग गुजरे हैं, उसके बाद दोबारा स्नो हुई है तो फिर लोग दोबारा नहीं गुजरे। ये सामने एक पेडेस्ट्रियन रास्ता है। वाओ, रियली गुड। 선생님 무서워요? 너무 예뻐요. कितने का? एक ना करो। इस बर्फ़बारी के दौरान हमने सोचा क्यों ना किसी गांव में जाके कुछ खाना खाया जाए। तो दूर दराज गांव में गए और वहाँ पे एक बहुत प्यारा रेस्टोरेंट था जो बाहर से बहुत अच्छा लगा। ये उसके अंदर का व्यू है, डेकोरेट हुआ था बेहतरीन, और इसका खाना फैबुलस। लेके जा रहा हूँ, हलाल अवेलेबल था। कंट्री साइड पे आया, ओमोराइस रात का टाइम है। ओमोराइस तो बहुत सारी जगह जैसे हैं, लेकिन इनका खाना बहुत हेल्दी, पुराने से घर होते हैं, मतलब हेल्प लेता है तो अंदर से ट्रैकोला निकल आते हैं। जो बॉस था वो आया, सुनता है कि हमारे अपने खेत हैं, साथ में बाहर खेत नजर आ रहे हैं हमारे। बाकी इधर की फ्रेश वेजिटेबल्स है असल में, तो उसका हम सलाद बनाते हैं। में कह रहा था नहीं डरा, मैंने कहा चलो गाड़ी लॉक करके अब आप लोगों को ना वीडियो दिखा देता हूँ। थोड़ी सी ज़्यादा नहीं बनानी मैंने वीडियो, क्योंकि जब मैं मेन रोड पे जाऊँगा तो गाड़ी स्लिप बहुत कर सकती है। यहाँ पे तो ट्रैफिक नहीं है, सुकून से बंदा चला सकता है। डबल साइड रोड है, लेकिन जस्ट मैं वन वे बना के चला रहा हूँ। तो मेन रोड पे जाके मैं व्लॉगिंग वगैरह नहीं करूँगा। और स्नो की जो शिद्दत है गांव में बहुत ज़्यादा फील हो रही थी, जैसे बारिश गांव में ज़्यादा फील होती है। मैंने सोचा था कि हाईवे पे जाके वीडियो नहीं बनाऊँगा, लेकिन मुझे इजाज़त मिल गई है, क्योंकि अगर गाड़ी ना आगे है ना कोई पीछे, ओ एक आगे गाड़ी आधा किलोमीटर दूर जा रही है, लाइट नज़र आ रही है, पीछे से कोई गाड़ी नज़र नहीं आ रही। सोचा कि आप लोगों से शेयर कर लूँ। ये देखिए, स्नो की वजह से रोड जो सारा वाइट हुआ है,
अभी मैंने गाड़ी ज़्यादा तेज़ कर दी, गाड़ी बस 40 तक ही चलानी है, क्योंकि स्नो अभी हो रही है तो गाड़ी स्लिप नहीं होगी। जब स्नो होने के 2-3 दिन गुजर जाएंगे फिर बेहतरीन स्लिप होगी। बर्फबारी हो रही है और हो चुकी है, चारों तरफ रोशनी ही रोशनी है। अभी रात का टाइम है लेकिन आज ऐसे लग रहा है जैसे इंतहाई रोशनी हो, अंधेरे के बजाय रोशनी ने घेरा हुआ है। बहुत अच्छा लग रहा है यहाँ पे। आप लोग अगर दूर से देख रहे हैं तो प्लीज़ आप लोग भी इंजॉय करें। हर तरफ ठंड है, -7 इस टाइम टेम्परेचर है और फील लाइक -7 सॉरी। देन अभी कोई 10 मिनट पहले इतनी शदीद बर्फबारी हुई है, इतनी सवेर किस्म की हुई है। मैं ड्राइविंग कर रहा था, बस विजिबिलिटी ख़त्म हो गई थी, तो बस अल्लाह करके गाड़ी थोड़ी आहिस्ता, बिल्कुल आहिस्ता करके साइड कर दी, मौज कर दी, वाह बेटे वाह पे करके फिर थोड़ी देर बाद जो है वो रिलैक्स टाइम मिला। ये वही जगह हैं, वही रास्ते हैं जो डेली आपको दिखा देता हूँ, बट उसके साथ साथ हम अपनी बात भी चेंज करते रहते हैं और साथ साथ जो है बर्फबारी की वजह से जेड भी चेंज। अलास्का हर तरफ स्नो ही स्नो है। इट्स बेटर टू कॉल इट अलास्का, नॉट साउथ कोरिया। वाओ, और स्नो की वजह से आप यकीन नहीं करोगे, रात के 9 बजे बिल्कुल ऐसा लग रहा है जैसे अभी मगरिब होने वाली हो। विजिबिलिटी बहुत ज़्यादा है क्योंकि अंधेरा तो कहीं है ही नहीं। वाइट सफ़ेद होने की वजह से रिफ्लेक्शन पड़ रहा है लाइट्स का, और वैसे भी आसमान से भी सफ़ेदी उतर रही है, तो विजिबिलिटी क्लियर है। यहाँ पे अगर लाइट्स हैं, बट लाइट्स ना भी हों तो कोई प्रॉब्लम नहीं है। इवन आप इस साइड पे सेंटर में देखें, यहाँ पे लाइट्स नहीं है बट बड़ा क्लियर नज़र आ रहा है। वेरी ब्यूटीफुल। अगर आप चाहते हैं मैं आपको स्नो की वीडियोस और दिखाया करूँ तो प्लीज़ लाइक एंड सब्सक्राइब माय चैनल, प्लीज़ डोंट फॉरगेट। कोई कहेगा कि ये रात का टाइम है, मैंने स्क्रीनशॉट लिया है कि रात के 11:11 हो रहे हैं। हाँ, अंदर यहाँ से अंदाज़ा होगा कि घरों के अंदर लाइट्स ऑन है। कुछ लोग सो चुके हैं, वो लोग सो चुके हैं, और मैं स्क्रीनशॉट भी अपलोड कर दूँगा। आप कहेंगे तो वीडियो का जो होता है डिटेल में जाकर वो भी बता दूँगा। रात के 11 बज रहे हैं और इट्स क्लियर वाइट। वाओ, एवरी साइड स्नो एंड स्नो। ओके, सी यू नेक्स्ट व्लॉग। प्लीज़ लाइक एंड सब्सक्राइब माय चैनल। और अगर तुम लोग नए हो तो सब्सक्राइब करो, वो जो लाल वाला बटन है उस पर फूट फेंक के मारो या फिर मोमबत्ती, मुझे नहीं पता, बस क्लिक हो जाना चाहिए।